रहता हूँ, भोजन को भी जाना होता है। भला मैं कैसे रक्षा कर सकता हूँ इस मासूम अंडे की? तुम ऐसे करो, कबूतर के पास जाओ, वो तुम्हारी मदद जरूर कर देगा। और फिर चिड़िया निराश होकर कबूतर की तरफ चली जाती है, लेकिन कबूतर भी चिड़िया का अंडा अपने पास नहीं रखता। और फिर ऐसे मीनू चिड़िया वापस अपने घोंसले में चली जाती है। और फिर ऐसे ही रात हो जाती है। कालू जी, अब तुम ना मेरे लिए अच्छा सा भोजन लाया करो। सारा दिन अंडे पर बैठ बैठ कर बहुत कमजोर हो गई हूँ मैं। जिस दिन से तुमने अंडा दिया है, मेरे हिस्से का भोजन भी तुम ही तो खा रही हो। कमजोर कैसे हो रही हो तुम? मुझे तो उस चिड़िया पर बहुत दया आ रही है। चमकीलो, सारी उम्र चिड़िया का भोजन चुरा चुरा कर खाया है हमने। अगर मुझे तुम्हारा डर ना होता तो मैं मीनू चिड़िया से उसका अंडा ले लेता। अगर इतनी ही दया आ रही है तो चिड़िया के पास ही चले जाओ तुम। और फिर बातें करते करते वो सो जाते हैं। लेकिन जैसे ही चमकीलो सोती है, कालू कौवा चुपके से मीनू चिड़िया की तरफ चला जाता है। और जैसे ही कालू कौवा मीनू चिड़िया के घोंसले में पहुंचता है, चिड़िया तो मरी पड़ी थी। कौवा ये देखकर रोने लग जाता है। चिड़िया, तुम क्यों छोड़कर चली गई हमें? मीनू चिड़िया, तुम तो चली गई, लेकिन मैं अब तुम्हारे अंडे की रक्षा जरूर करूंगा और तुम्हारे अंडे से निकलने वाले बच्चे को अच्छे से पालू पोसूंगा। और फिर कालू कौवा मीनू चिड़िया का अंडा उठाकर वापस चला जाता है। चमकीलो कौवी तो गहरी नींद सोई होती है।